जिस रात मेरा जन्म हुआ, आश्रम के आंगन में तेल का दिया कांप रहा था। हवा हल्की थी। पीपल के पत्ते ऐसे बज रहे थे जैसे कोई बूढ़ा कंघी फेर रहा हो। पिता ऋषि विश्रवा थे, कम बोलने वाले। मां कैकेसी, राक्षसी कुल की। मेरा नाम रखा गया दशानन। लोग आगे चलकर रावण कहने लगे। बचपन में घर वैसा ही था जैसा हर घर होता है। सुबह स्नान, दोपहर पाठ, शाम को आरती और रात में कहानियां। पिता वेद पढ़ाते, मैं शब्द पकड़ लेता। वीणा के तार छेड़ता तो लगता जैसे लंका के दूर गांवों तक किसी ने शाम की आरती भेज दी हो। भाई कुंभकर्ण हंसता तो दीवारें हिल जाती। विभीषण सीधा साधा नियम वाला। बहन शूर्पणखा तेज, किसी से न डरे। सौतेला भाई कुबेर, धन का देव। जवान होते ही मन में दो चीजें उगी, विद्या और घमंड। विद्या ने मेहनत मांगी, घमंड बिना मांगे मिल लिया। मैंने लंबे समय तक तप किया। देह सूख गई, आंखें धस गईं, पर मन की आग बनी रही। ब्रह्मा से वर मिले, देव दानव नाग गंधर्व, किसी से डर नहीं। मनुष्य का ध्यान ही नहीं आया, उन्हें छोटा समझ लिया। मैं शिव का भक्त बना। एक बार जोश में कैलाश उठाने चल पड़ा। पहाड़ हिला, पर उसके नीचे मैं ही दबा। दर्द में जो आवाज निकली वही प्रार्थना बन गई। समय बीता। स्वर्ण लंका पर सौतेले भाई कुबेर का राज्य था। कुबेर से लड़ाई हुई, स्वर्ण लंका मेरे हाथ आई। पुष्पक विमान मेरे इशारे पर उड़ा। मैंने सड़कों को दुरुस्त कराया, कोठार भरे, दरबार में पंडित बैठे, वैद्य बैठा, सैनिक चौकन्ने। राजकाज में जैसा सुख मिलता है वैसा नशा भी। जो सिर चढ़ जाए तो आंखें सच नहीं देखती। मंदोदरी आई, मेरी रानी धीमी बोली, साफ मन। रात को छत पर खड़ी होकर कहती, राजा, ऊंचाई जितनी बढ़ती है नींव उतनी गहरी चाहती है। विभीषण बार बार समझाता, सीमा से बाहर मत जाना। मैं सुन लेता, सिर हिलाता, फिर जीत की हवा मुझे दूसरी तरफ उड़ा ले जाती। उसी बीच वन में एक घटना हुई। पंचवटी में शूर्पणखा अपमानित होकर लौटी। नाक कान कतर दिए गए। उसके आंसुओं में क्रोध भी था और अपमान भी। उसने कहा, मेरी लाज लूटी गई। मैंने बदला लिया और उसे न्याय का नाम दे दिया। यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। मारीच को बुलाया गया, वो स्वर्ण मृग बना। राम दूर गए, लक्ष्मण भी। मैं सन्यासी बनकर पहुंचा और सीता को उठा लाया। उसे अशोक वाटिका में रखा। मैंने उसे हाथ नहीं लगाया। यहीं से समय बदला। एक दिन हवा कांपी, पेड़ झुके, हनुमान आए। उन्होंने सीता को निशानी दी। मेरे नगर में आग लगी और वो लौट गए। मैंने अपनी ही बनाई लंका को धुएं में घिरते देखा। समुद्र पर सेतु बना, पत्थरों पर नाम लिखे गए और वे तैर उठे। नाम में इतनी ताकत होगी, ये मैंने उस दिन माना। वानर सेना आई, युद्ध छिड़ा। मेरा बेटा मेघनाद, लोग इंद्रजीत कहते हैं, बिजली की तरह बरसता। उसने नागपाश से राम लक्ष्मण को बांध दिया, पर गरुड़ आए और बंधन खुल गए। फिर शक्ति बाण चला, लक्ष्मण गिरे। हनुमान संजीवनी लेने निकल गए और पूरा पर्वत उठा लाए। कुंभकर्ण जागा, जैसे पहाड़ चल पड़ा हो, पर पहाड़ भी गिरते हैं, वो भी गिरा। विभीषण अब राम के साथ ने भेद बताया। लक्ष्मण पहुंचे और मेरा पुत्र चुप हो गया। ऐसा चुप कि पिता का कलेजा भी साथ साथ बैठ जाए। उस रात लंका में दिए जले, पर मेरे भीतर अंधेरा था। मंदोदरी पास बैठी रही, बिना आंसू, बिना शिकायत। कुछ दुख ऐसे होते हैं जिनमें रोना भी छोटा पड़ जाता है। मैंने तलवार उठाई। पहली बार वो भारी लगी। कल तक जो रथ हवा से बातें करता था, आज धूल से चिपका हुआ लगा। पर राजा वही है जो टूटे मन से भी मैदान में उतर जाए। मैं उतरा। अंतिम दिन राम सामने थे। आंखों में शांति, चाल में मर्यादा। मैं चालें चलता, वो धैर्य से काट देते। मेरे हर वार के बाद उनकी शांति और गहरी हो जाती। कहते हैं मातली उनके रथ पर था। कहते हैं दिव्य बाण चला। जो भी हो, मैंने साफ देखा कि मेरी सारी ताकत मेरी एक कमी से छोटी है, घमंड। एक पल ऐसा आया जब शोर थम गया, बाण छूटा, मैं गिरा। मेरे 10 सिर, 10 टूटे आईने, हर आईने में एक ही चेहरा, मेरी गलती। विभीषण